हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? ओके। और आज मैं आपके लिए लाई हूँ फिर से एक बारबी का प्ले सेट, और जो है बहुत ही खूबसूरत, और साथ में है एक गेम। ये आपने देखी होगी पहले, पर ये बहुत इंटरेस्टिंग गेम है और बच्चों ये आपने ज़रूर ख़रीदनी है। बड़ों के लिए भी ये काफ़ी अच्छी है। और सबसे पहले इसको ही ओपन करते हैं। तो ये है पजल क्यूब 3D फैमिली गेम। देखें, ये है फैमिली गेम, और ये 3+ ईयर्स यानी कि 3 साल से बच्चे के 3 साल के जो बच्चे होते हैं उनसे ऊपर के लिए यानी कि है, मीन्स के समझ तो आप गए हैं। 3 साल से जो छोटे एज के बच्चे हैं उन्हें ये गेम नहीं दे सकते। और अब इसको खोलते हैं। ये बहुत इंटरेस्टिंग गेम है और ये आपके ब्रेन के लिए, ब्रेन की एक्सरसाइज के लिए ज़रूर आपके पास ये होनी चाहिए। आजकल मोबाइल ये वो, तो उससे बेहतर है बंदे के पास ये वाली गेम हो, और बहुत ही अच्छी है। देखा, लुक सी। और अभी तो अगर मैं इसको ठीक करने बैठी तो काफ़ी टाइम लग जाएगा, लेकिन दोस्तों ये आपने ज़रूर ख़रीदनी है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग गेम है फारिग टाइम में। ओके, चलें अब हम अपना बारबी सेट खोलते हैं, इसको साइड पे करते हैं। तो दोस्तों ये है एक बारबी का प्ले सेट, और इसमें है 2 हॉर्स हैं, एक छोटा और एक बड़ा, और साथ में एक डॉगी है। और ये है डॉल, ये मूविंग डॉल है, मींस के इसके पार्ट्स मूव करते हैं, जॉइंट्स इसके जो हैं। और साथ में एक छोटी डॉल है चेल्सिया, और साथ में है आप बेल ऑफ है यानी कि चारे का गट्ठा, मींस के हॉर्स का खाना, चारा है ये। और साथ में और भी बहुत सी चीज़ें हैं, वो भी आपको दिखाती हूँ। कैरेट्स मींस के गाजरें हैं इसके अंदर, और ये साथ में आपने देखा होगा ये एरो का निशान, मींस के इनका सर मूव कर सकता है। और साथ है इसके, ये देखें, अब शायद आपको ठीक तरीके से समझ आ जाए, बिकॉज़ अब आपके सामने बिल्कुल क्लियरली है। इसमें कितनी एसेसरीज़ हैं? इसमें 15+ एसेसरीज़ हैं, और 2 बारबी डॉल्स हैं, 2 हॉर्स हैं। और अब इसको ओपन करते हैं। हॉर्स का जो सर है वो मूव कर सकता है, चेल्सिया का सर मूव कर सकता है। ओके, सो दोस्तों, तो अब हम बारबी का प्ले सेट ओपन करेंगे, जो कि मुझे भी बहुत पसंद है और आपको भी यकीनन अच्छा लगेगा। और यहाँ है इसकी ट्रे, इसको यहाँ से सील किया गया है, इसको हम यहाँ से ओपन करते हैं। ओके, इट्स डन। या ओके, नाउ ये रहा। ओके, वाओ, लुक, ये देखें इसके हेयर, अरे वाह, बहुत ही खूबसूरत हैं। और चलें अब इसको बारी बारी करके एक एक चीज़ इसके बाहर निकालते हैं, जो कि मेरे लिए तो सबसे मुश्किल काम होता है, टॉय को ओपन करना। इसका जो बेहतर हाल है वो यही है कि सबसे पहले हम डिब्बे के बाहर जो भी सील हैं वो सारी ओपन कर दें, पर बी केयरफुल, ध्यान से। ओके, और बच्चों ये कटर बहुत तेज़ है, ये बिल्कुल भी आपने यूज़ नहीं करना। सो दोस्तों ये है कटर, बहुत ही कमाल का।
झट से सारा कुछ ओपन कर देगा। सारी पैकिंग ये देखें, ये रहा। ओके एंड अब हम निकालेंगे हॉर्स को बाहर, द बिग वन हॉर्स। और यार ये कहाँ से, ये है इसको यहाँ से भी बंद किया गया है। अरे वाह, अच्छा तो ये जो हॉर्स है ये काफ़ी अच्छा है। वैसे इसके हेयर्स बिल्कुल ऐसे लग रहे हैं जैसे रियल हो, और क्या कहते हैं ये अच्छा सा मीन्स के भारी भी है। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, वो मैंने आपसे पहले ही कहा था। जो बारबी का ब्रांड है इसके टॉयज़ बहुत अच्छे हैं, गुम हो जाएंगे आपसे लेकिन टूटेंगे नहीं। इसलिए अपनी चीज़ संभाल कर रखें। और इसे हम यहाँ से ही कट करते हैं, इस तरह इसके सील ओपन हो जाएगी। ये देखें, लुक ये देखें, वाह। इसको आप नीचे करेंगे तो खुद ब खुद इसका सर ऊपर आएगा। बहुत अच्छा है ये, और सर टर्न भी करता है लेफ्ट राइट, गुड, वेरी नाइस, बहुत ही खूबसूरत है। और इसको करते हैं अब साइड पे। अब है ये देखें, ये है बेल ऑफ हाई, और मीन्स के चारा जो हॉर्स खाता है, ये वो है। और अब है द लिटिल वन चेल्सिया। अब इसको निकालेंगे बाहर, इसको भी बांधा गया है। ये रही एक सील, और ये है इसकी टांग के पास दूसरी। ओके या गुड, ये देखें, ये भी बिल्कुल वैसे ही हॉर्स है जैसे बड़ा वाला है, दोनों के सर मूव करते हैं। और लेकिन जो बड़े वाला हॉर्स है उसका सर जो है वो राइट और लेफ़्ट की तरफ भी टर्न करता है, लेकिन जो छोटा हॉर्स है वो सिर्फ ऊपर और नीचे की तरफ मूव करता है। ओके एंड इसके हेयर भी बिल्कुल एग्जैक्ट ऐसे ही हैं, जस्ट लाइक रियल हेयर्स, लुक लाइक रियल हेयर्स। एंड ओके अब इसको भी यहाँ से कट करते हैं। ये देखें, इस तरह इसके भी सर के बाल जो हैं वो ये देखें, यहाँ भी सील, या कितनी सील लगाते हैं, ये रहे। ओके नाउ इट्स डन। ओके और लेकिन ये जो इसकी टांग है वो ऐसे ही रहेगी, लेग्स जो इनकी हैं वो मूव नहीं करती। और ये है चेल्सिया, ये यहाँ पे इसको इलास्टिक के साथ बांधा गया है, इसी वजह से ये अच्छे तरीके से ऊपर बैठी हुई है। आप देखें तो ये रही चेल्सिया, इसके पास हैं बूट्स जो कि उतार के देखते हैं, ये देखें। ओके एंड ये देखें, बहुत ही खूबसूरत है। और ये भी इसकी जो लेग्स हैं वो मूव करती हैं, जॉइंट्स यहाँ से। और ये है इसके पास एक हेलमेट खूबसूरत सा सिक्योरिटी के लिए, और इसके पास है एक स्कर्ट, जो इसकी शर्ट है वो ड्रेस नहीं है लेकिन पेंट किया गया है। ओके दोस्तों, तो इसको वापस से इसकी जगह पर बिठाएंगे, लेकिन उससे पहले इसको शूज़ पहना दें, बूट्स इसके वापस। ओके इट्स डन एंड द नेक्स्ट वन इज हेयर। ओके ओके चेल्सिया, बाय बाय, टेक केयर। एंड अब हम बारबी को निकालेंगे बाहर, इसको भी कट करते हैं। और ले, ये रही बारबी और ये है इनका पपी, खूबसूरत सा ब्राउन कलर का। ओके
ये देखें, और ये इसका सर मूव नहीं करता। ओके, इसको रखते हैं यहाँ। और ये है बार्बी, बहुत ही खूबसूरत, और मेरा ख्याल है ये दूसरी बार्बी से इसकी हाइट लिटिल बिट ज़्यादा है। ये है इसके खूबसूरत से हेयर, एंड इसके बाजू मूव करते हैं, बट जो हैंड है वो मूव नहीं करता। ये देखें, और सर तो एग्जैक्टली जाहिर है वो तो मूव करेगा, लेकिन और इसकी जो लेग्स हैं वो भी मूव करते हैं, जॉइंट्स इसके देखें, और बूट्स इसके पास भी हैं खूबसूरत से। ओके, और एक शर्ट है और एक पैंट। इट्स डन। तो इसको हम ट्राई करवाते हैं बिग हॉर्स पे। तो ये रही बार्बी, इधर इसकी पाँव। सो गाइस ये देखें, और इधर है इसका दूसरा पाँव, वो भी इसके अंदर, और यहाँ से इसको पकड़ाएंगे, इसकी रस्सी, एंड ये देखें। ओके, चलो भाई, लेकिन आपको पता है एक चीज़ मिसिंग है, और वो है हेलमेट। राइडिंग के लिए सबसे पहले हेलमेट की ज़रूरत है, और हम सेफ्टी के लिए हेलमेट ज़रूर पहनाएंगे। और यहाँ से भी इसको कट करते हैं। हेलमेट को बांधा गया है, इसको निकालते हैं। ये रहा हेलमेट। ये देखें, यहाँ से इसको बांध देते हैं ताकि ये गिरे मत। ओके, और ये है चेल्सिया द लिटिल वन। ओके, अब इसको भी बिठा देते हैं, इसको भी पकड़ाते हैं यहाँ से। Now it's ready. ओके, तो दोस्तों इनको करती हूँ अब साइड पर, और आपको दिखाती हूँ बाकी एक्सेसरीज। ओके, ये है यहाँ से ओके, इनको बांधना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा इनको। अभी एक ही मर्तबा पहले सारी चीज़ें निकाल लूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। सो दोस्तों, ये है एक, इसको भी निकाल लेते हैं। ये एक रुमाल है, इसको रखते हैं यहाँ, और एक्सेसरीज निकालते हैं। ये है एक खूबसूरत सी बाल्टी, इसको रखते हैं यहाँ। अरे वाह, ये है, ये टमाटर है, और ये है एक ब्रश, ये है हेयर ब्रश, जो कि इसके लिए यूज़ होगा। खूबसूरत सा ब्रश है। ओके, इट्स डन। एंड ये है एक बॉटल, फीडर की तरह है ये, इसको रखते हैं यहाँ। और है एक खूबसूरत सी बास्केट, और इसके अंदर है खूबसूरत सी कैरेट्स, 1 2 3 4 5 कैरेट्स हैं इसमें, 5। इसको रखते हैं बास्केट में। और इसको भी टमाटर हैं, या
इसको भी रखते हैं यहाँ। और अब जोड़ते हैं इनको। कैसे जोड़ेंगे? ये उल्टा है, इसको इस वाली साइड से जोड़ेंगे। सो गाइस, ये देखें मैंने सब जोड़ लिए हैं। ये लास्ट वन रह गया था जो कि आपको दिखाने के लिए मैंने रखा है। पहले ऐसे करेंगे और फिर इसको ओ क्या हो गया, ये देखें, ठीक है। और ये रेडी है। चाहें तो इसको बंद कर दें, लेकिन मुझे लगता है ये काफ़ी छोटा हो जाएगा अगर बंद किया जाएगा। तो देखते हैं, ट्राई करते हैं। दोनों के लिए काफ़ी रहेगा। ठीक है, आई थिंक ठीक है ये, पर बहुत ही तंग लग रहा है। तो हम इसे दूसरी तरह रखेंगे लाइक दिस, ओके। एंड अब हम इनको थोड़ा सा फासले पे कर देते हैं। ये है एक खूबसूरत सी बास्केट, ये रखते हैं यहाँ, और इसको हम यहाँ लगा सकते हैं, यहाँ हैंग कर सकते हैं, ओके। एंड इसको भी कर सकते हैं, इसको यहाँ रख देते हैं, और ये रहा यहाँ। एंड और इसको रख देते हैं यहाँ। और ये है एक पपी, इसको रखते हैं बाहर, और इनको रखते हैं। तो दोस्तों, हमारा प्ले सेट तैयार है और मैं आपको इसकी फाइनल लुक दिखाती हूँ अभी। ओके, थोड़ा सा पीछे करते हैं एंड ये रही इसकी फाइनल लुक। कैसा लगा आपको? अगर आपको ये अच्छा लगा तो आपने वीडियो को करना है लाइक और चैनल को करना है सब्सक्राइब, क्योंकि आपके लिए और भी बहुत से सरप्राइजेस मौजूद हैं और आने वाले हैं। अगर आप चाहते हैं कि अच्छी अच्छी वीडियोस और अच्छी अच्छी स्टोरीज आप मिस बिल्कुल ना करें, तो उसके लिए आपको करना होगा चैनल को सब्सक्राइब। ओके गाइस, आपसे फिर मिलेंगे और टेक केयर। अल्लाह हाफिज़, गुड बाय।